हेलो गाइस, होम इलेक्ट्रॉनिक्स की और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो यहाँ पे गाइस मैंने बोट पार्टिकल के अंदर जो स्पीकर और ट्विटर लगा रहता है उनको निकाल लिया है। तो यहाँ पे रखा हुआ है गाइस बोट पार्टिकल का 2 बूफर और 2 ट्विटर, देख सकते हो। तो अगर पहले हम बात करते हैं ट्विटर की, तो ये गाइस देख सकते हो, ये जो है 6 वाट 8 ओम्स में है इसका इम्पीडेंस। और इसमें जो है प्लास्टिक का सराउंडिंग लगा हुआ है, ये वाला शायद आपको दिखाई दे रहा होगा। तो ये प्लास्टिक का है और ये हर तरफ से पैक है एकदम बढ़िया से। और ये है हमारा गाइस मेन बूफर फुल रेंज का। वैसे यहाँ से ये फट गया है लेकिन फिर भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। तो गाइस इस ब्लूटूथ स्पीकर का जो प्राइस है उस हिसाब से ये जो बूफर है मुझे इतना बढ़िया नहीं लगा। परफॉर्मेंस ठीक ठाक निकाल के देता है। वैसे मैंने अभी तक जो है बजा के नहीं देखा, मतलब यूज़ नहीं किया बोट पार्टिकल को। लेकिन अगर मैं इसकी बात करूं तो ये गाइस इतना बढ़िया क्वालिटी का नहीं है। जो 300-400 में बूफर आपको ऑनलाइन देखने को मिलता है वैसे ही जो है क्वालिटी है इनका भी, और कौन का ही है गाइस। तो प्राइस के अकॉर्डिंग गाइस इतना मतलब हाई फाई कोई बूफर इन्होंने तो लगा के दिया नहीं। तो गाइस चलिए सेटअप मैं कर लेता हूँ बढ़िया से, आप लोग हेडफोन लगा लीजिए। तो गाइस यहाँ पे कनेक्शन कर दिया है मैंने। तो पहले ट्विटर को प्ले करके देखते हैं इसका रिस्पांस। तो इसको लगाता हूँ मैं प्लस पे। तो यहाँ पे लगा दिया। अब करते हैं एम्पलीफायर को ऑन। तो गाइस इनका जो है कुछ इस टाइप का परफॉर्मेंस है। तो अभी सब बूफर कनेक्ट करते हैं गाइस, मतलब बूफर को कनेक्ट करते हैं तो जो है मिड हाई सब एक साथ आ जाएंगे। तो इसको मैं गाइस दूसरे चैनल पे लगाता हूँ। वैसे दोनों ट्विटर अभी पैरेलल में है, तो 8 ओम दोनों 4 ओम बन चुका है और ये 6 ओम पे चलेगा। तो देखते हैं गाइस क्या रिज़ल्ट निकल के आता है। मैं लगा लेता हूँ।
तो गाइस ये था इसका वोकल का टेस्ट। तो वोकल गाइस इतना बढ़िया तो लगा नहीं मुझे, डिसेंट सा है। तो गाइस ये था इन दोनों का एक ओवरऑल साउंड टेस्ट। आपको A to Z मैंने बता दिया कैसा क्वालिटी निकल के आने वाला है। तो अभी आपको इस ब्लूटूथ स्पीकर को लेकर के कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो गाइस साउंड क्वालिटी डिसेंट टाइप का है, लेकिन अगर आप इसको मूवीज़ वगैरह देखने के लिए लेने की सोच रहे हो तो गाइस आपको डायलॉग इतने बढ़िया देखने को नहीं मतलब सुनने को नहीं मिलेगा, क्योंकि वोकल मुझे कहीं ना कहीं इन स्पीकर के पतले लगे। तो वोकल अगर पतला होगा तो गाइस डायलॉग्स में मज़ा नहीं आएगा। हाँ, लेकिन अगर आप सॉन्ग सुनते हो तो ठीक है गाइस, सॉन्ग बढ़िया निकल के आएगा। बेस ठीक ठाक है, जिस हिसाब से स्पीकर का क्वालिटी है बेस ठीक मिल जाता है। लाउडनेस में कोई तकलीफ नहीं होने वाली आपको। लाउड इनफ है, लाउड इतना ज़्यादा लाउड का क्या ही करोगे। लेकिन हाँ गाइस, जो प्राइस बोट ले रहे हैं वो ज़्यादा है कहीं ना कहीं, क्योंकि प्राइस के अकॉर्डिंग इनकी फिट एंड फिनिश आप देख लो। ये देख सकते हो गाइस, ग्लू लगा हुआ है, बिल्कुल भी प्रोफेशनल काम नहीं लगता है, ये देख सकते हो। और यहाँ पे जो ग्लू लगा हुआ है, सॉल्यूशन इन्होंने लगाया है तो वो बाहर निकल रहा है। तो ये क्या ही प्रोफेशनल काम होगा, पता नहीं क्या है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।